ये सारे बर्तन जमा करके तो अब चावल डालेंगे सभी बर्तनों में। रैबिट को नाश्ता देके फिर चलता हूँ सेटअप पे। तो आज सभी परिंदों को उबला हुआ चावल खिलाएंगे। कबूतरों को खोल के मैं चलता हूँ चूजों को बंद करने। चूजों को केज में डाल के पहले इनको चावल देके फिर ये सारे बर्तन जमा करके तो अब चावल डालेंगे सभी बर्तनों में। तो ये छोटा सा बर्तन तोते को देके और ये बजिश को देंगे। बजिश के पास चावल रख के फिर चलता हूँ ब्रीडर बजिश के पास। इसी तरह यहाँ चावल रख के लास्ट में कबूतरों को देता हूँ। तो ये बहुत शौक से खाते हैं चावल और ये बोल रहे हैं कि हमें भी दो थोड़ा चावल। नहीं जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये खाने से आपकी तबीयत खराब हो सकती है। फिर टाइगर को चावल खिला के सभी को पानी देके मैं करता हूँ वीडियो का एंड। लाइक और सब्सक्राइब करना आप।